दोस्तों आज सासाराम का स्टेशन को हम एक्सप्लोर करने वाले हैं दोस्तों। ये देख सकते हैं मेरे पीछे, देख सकते हैं सासाराम स्टेशन है। यहाँ का पूरा डिटेल में बताएंगे और यहाँ का जो भी व्यवस्था है उसके बारे में भी पूरा बात करेंगे दोस्तों। और जो यहाँ का सारा सुविधा है उनको भी बात करेंगे। तो देख सकते हैं मेरे साथ पीछे सासाराम का स्टेशन। तो चलते हैं यहाँ से और यहाँ से अंदर चलते हैं। अब बहुत सारे आपको वीडियो अंदर से ही आपको दिखाएंगे दोस्तों। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हम लोग सासाराम का स्टेशन पर ही खड़े हैं दोस्तों। और यहाँ से हम लोग जाने वाले हैं अंदर और जाकर पूरा आपका डिटेल में वीडियो दिखाएंगे। एंड बता दें दोस्तों ये सासाराम का जो स्टेशन है बहुत ही अच्छा है और साफ सफाई की भी पूरी अच्छा से ध्यान दी जाती है दोस्तों। तो चलते हैं अंदर, अब पूरा आपको पूरा नज़ारा दिखाएंगे सासाराम का स्टेशन की कैसे नज़ारा है। तो वीडियो का लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। All here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. देख सकते हैं भारत का झंडा जो कि शान से लहरा रहा है स्टेशन पर। और आपको बता दें दोस्तों हर एक स्टेशन पर एक झंडा लहराता हुआ नजर आता है दोस्तों, जो कि गर्व कराता है हम लोगों का कि हम लोग भारत के निवासी हैं। तो देख सकते हैं कितना अच्छा साफ सफाई की गई है। और ये देख सकते हैं हम लोग का झंडा कितना ही आकर्षित कर रहा है दोस्तों। तो वहाँ पर देख सकते हैं सासाराम का स्टेशन है और वहाँ पर टिकट काउंटर है। तो चलते हैं वहाँ पर आपको टिकट काउंटर का पूरी वीडियो दिखाते हैं एंड वहाँ का पूरा आपको वीडियो दिखाएंगे दोस्तों। तो चलते हैं वहाँ पर। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हम लोग आ चुके हैं टिकट काउंटर पर और यहाँ पर टिकट कटती है। सासाराम का जो है टिकट काउंटर है, तो यहाँ पर सारा टिकट यहीं पर कटता है दोस्तों। तो देख सकते हैं दोस्तों वहाँ पर कम से कम 2 को अभी बंद हुआ है टिकट काउंटर जो है कि यहाँ पर बहुत ही लापरवाही से हो रही है दोस्तों। और यहाँ पर 4 ही काउंटर खुला हुआ है दोस्तों। देख सकते हैं टिकट काउंटर खुला हुआ है। चलते हैं यहाँ से दोस्तों और बता दें दोस्तों यहाँ पर से आप लोग टिकट काट कर एंड यहाँ से हम लोग चलते हैं स्टेशन का पूरा आपका नज़ारा दिखाते हैं स्टेशन का कैसा नज़ारा है। तो चलते हैं दोस्तों। You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruise. तो दोस्तों हम यहाँ से हम लोग नीचे चलते हैं और नीचे का नज़ारा दिखाते हैं। तो दोस्तों हम बता दें यहाँ पर 7 प्लेटफॉर्म है और यहाँ पर भी कारीगरी चल रही है दोस्तों। ये कारीगरी यहाँ पर बहुत ही अच्छे से चल रही है और सासाराम अभी भी स्टेशन जो है अभी भी बहुत ही विकसित हो रही है। और यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरा यहाँ पर जा रहा है और यहाँ से आप लोगों को ये देख सकते हैं नज़ारा जो कि पूरा ही टाइल्स बिछाया जा रहा है। तो देख सकते हैं दोस्तों अभी भी यहाँ पर मरम्मत हो रही है स्टेशन की। लेकिन ये बता दें दोस्तों यहाँ पर बहुत ही जल्दी विकसित हो रहा है स्टेशन। और ये देख सकते हैं सारा यहाँ पर जितना विकसित किया जा रहा है स्टेशन को। और यहाँ Get there, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose. और यहाँ पर दोस्तों 7 प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर देख सकते हैं ये दूसरा प्लेटफॉर्म पर हम लोग आ चुके हैं। वो वाला था फर्स्ट प्लेटफॉर्म और ऐसे ही को प्लेटफॉर्म है दोस्तों। आप लोगों को पूरा वीडियो में दिखाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। और यहाँ से कोई भी कंटेक्ट करना होगा तो यहाँ से आप लोग कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर पुलिस की भी सुविधा है। तो दोस्तों ये सारा वीडियो आप लोग को हम दिखा रहे हैं और जो कि और यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मरम्मत हो रही है। अभी देख सकते हैं स्टेशन की पूरा मरम्मत हो रही है। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go.
दोस्तों अपना बता दीजिएगा एंड वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। ऐसे वीडियो देखने के लिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।